मुल्तान में आंधी के बायस पाकिस्तान और वेस्टइंडीज के दरमियान तीसरा वनडे रोक दिया गया है। आंधी के बायस हद निगाह इंतहाई कम रह गई। पाकिस्तान ने 5 विकेटों पर 155 रन बना रखे हैं। 3 मैचेस की सीरीज में ग्रीन शर्ट्स को 2-0 की बढ़तरी हासिल है। आपको बता रहे हैं मुल्तान में आंधी के बायस पाकिस्तान और वेस्टइंडीज के मैच को रोक दिया गया है। आंधी के बायस हद निगाह इंतहाई कम रह गई है। पाकिस्तान ने 5 विकेटों पर 155 रन बना रखे हैं। 3 मैचेस की सीरीज में ग्रीन शर्ट्स को 2-0 की फैसला कुन बढ़तरी हासिल है।